ये बहुत बड़े अपराधी है, घोटालेबाज, जनता के पैसों का गन किया है। बीजेपी वॉशिंग सेंटर में स्वागत है। यहाँ सब कुछ साफ हो जाएगा। अंदर चलिए। शाबाश, चलो साफ करते हैं। हाँ बिल्कुल साफ। देखो कितना अच्छा स्पिन हो रहा है, बिल्कुल नए जैसा। वाह, ही स्पार्कलिंग क्लीन। देश का नेता एकदम चमकता, बिल्कुल निर्मल जैसे नए। भाई डिटर्जेंट का नाम क्या है?